ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵੈਸਾਖ ਧੀਰਨ ਕਿਉਂ ਵੰਡੀਆਂ ਵੈਸਾਖ ਧੀਰਨ ਕਿਉਂ ਵੰਡੀਆਂ ਜਿੰਨਾ ਪ੍ਰੇਮ ਵਿਛੋ ਹਰ ਸਾਜਨ ਪੁਰਖ ਵਿਸਾਰ ਕਹਿ ਲੱਗੀ ਮਾਇਆ ਤੋ ਪੁੱਤਰ ਕਲੱਤਰ ਨਾ ਸੰਗ ਧਨਾ ਹਰਿ ਅਭਿਨਾਸੀ ਓ ਪਲਚ ਪਲਚ ਸਗਲੀ ਮੂਈ ਝੂਠੈ ਧੰਦੈ ਮੋਹ ਇੱਕ ਸੋ ਹਰ ਕੇ ਨਾਮ ਬਿਨ ਅੱਗੈ ਲਈਏ ਖੋਹ ਦਈ ਵਿਸਾਰ ਵਿਗੁਚਣਾ ਪ੍ਰਭ ਬਿਨ ਅਵਰ ਨਾ ਕੋਹ ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਣੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਭ ਮਿਲੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਏ ਵੈਸਾਖ ਸੁਹਾਵਾ ਤਾਂ ਲੱਗੈ ਜਾਂ ਸੰਤ ਭੇਟੈ ਹਰਿ ਸੋ ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਣੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਣੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਣੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਣੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸਾਰੇ ਆਖੋ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਣੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਣੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ ਤਿਨ ਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਾਵਨ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਜਾਣਦੇ ਹੋਇਆ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਦਾ 323ਵਾਂ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਜਾਣਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਮਨਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਚਾਅ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾ ਕੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਵੀ ਜੁੜੇ ਹੋ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹੋ ਮੈਂ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸਿਦਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਠਾਇਆ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਦਮ ਦਾਸ ਦੇ ਸਿਰ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਹੈ ਮਾਣਯੋਗ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਕੌਮ ਦਾ ਮਾਣ ਬਹੁਤ ਮਨੋਹਰ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਸਰਵਣ ਕਰਵਾ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਉਪਰੰਤ ਕੁਝ ਮਿੰਟਸ ਜੋ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਅਵਸਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਮੁਖੀ ਸੱਜਣਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਬੱਬ ਬਣਾਇਆ ਐਸਾ ਸੰਭਵ ਹੋ ਸਕਿਆ ਕੁਛ ਮਿੰਟਸ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਦੇ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਸਭਨਾ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੱਖਾਂ 'ਤੇ ਨਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਲੋੜੀਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਭਾਵਿਕ ਹੈ, ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਪੱਖਾਂ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੱਖਾਂ 'ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਮੈਂ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਕੇਂਦਰੀ ਬਿੰਦੂ 'ਤੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸਿਰਫ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਇਹ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਅਖੀਰਲਾ ਬਚਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਵੈਸਾਖ ਸੁਭਾਵਾ ਤਾਂ ਲੱਗਾ ਜਾਂ ਸੰਤ ਭੇਟੇ ਹਰ ਸੋਏ, ਅਰਥ ਇਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਹੋਰ ਸੁਖੈਨ ਪੰਕਤੀ ਨੂੰ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਵੀ ਲਈਏ, ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਟਿਕ ਜਾਵੇ ਗੱਲ ਅਤੇ ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਨੀ ਜੋ ਲੱਗੇ ਤਿਨਕੀ ਨਿਰਮਲ ਸੋਏ, ਸੋਏ ਨਾਮ ਹੈ ਸ਼ੁੱਧ ਦਾ, ਸੋਏ ਨਾਮ ਹੈ ਖਬਰ ਦਾ, ਸੋਏ ਨਾਮ ਹੈ ਸੋਭਾ ਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁੱਧ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਬਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਭਾ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਭਾ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਵੱਡੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਿਹਨਾਂ ਦੀ? ਪ੍ਰੀਤਮ ਚਰਨੀ ਜੋ ਲੱਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨੀ ਲੱਗ ਗਏ। ਅਸੀਂ ਐਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਚਰਨੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਨਿਤ ਚਰਨੀ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਹਾਂ, ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਚਰਨੀ ਲੱਗੇ? ਆਫਕੋਰਸ ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਇਸ ਗੱਲ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਹੀ ਨਿਰਣਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਭਲੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਚਰਨੀ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਵੇਂ ਚਰਨੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਬੜਾ ਕਿ ਫਰਕ ਹੈ ਕੋਈ, ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਚਰਨੀ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਵੇਂ ਚਰਨੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਕਿ ਫਰਕ ਹੈ ਕੁਛ? ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਇਸ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨੂੰ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੀਏ ਨਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ ਬਹੁਤ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਤਾਂ ਇਉਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਚਰਨੀ ਲੱਗ ਕੇ ਵੀ ਚਰਨੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ, ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਐਸੀ ਚਰਨੀ ਲੱਗੇ ਨੇ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਦਾ ਲਈ ਅਭੇਦ ਹੋ ਗਏ, ਸਦਾ ਲਈ ਅਭੇਦ ਹੋ ਗਏ। ਕੇਵਲ ਸੋਭਾ ਹੀ ਨਿਰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਸਦਾ ਲਈ ਅਭੇਦ ਹੋ ਗਏ। ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪੁਣਛਾਣ ਕਰੀਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਪੁਣਛਾਣ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੁਕਤਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ 323 ਵਰ੍ਹੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਕੌਤਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਹੋਰ ਸੱਜਣ ਬੈਠੇ ਸਨ 80,000 ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉੱਥੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੰਦ ਲਾਲ ਜੀ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਨ, ਔਰ ਜੋ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ, ਹਾਂਜੀ, ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਗਜ਼ਲ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਟੋਹ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਵਿਚਾਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਟੋਹ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਚਨ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਸ ਦੇ ਪਰਥਾਏ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਹੀ ਵਿਚਾਰਵਾਨ ਸੱਜਣ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਲੱਭਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮਾਣਯੋਗ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਚਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਨਮੁੱਖ ਰੱਖਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਉਂ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਬਤ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੇ ਕੌਤਕ ਦੇ ਬਾਬਤ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ
सर पा शुदा पा सर शुदा सर कहते ने सिर नू पा कहते ने पैर नू मैं अज की देखदा सिर पैर हो गया है पैर सिर हो गया है सर पा शुदा पा सर शुदा दर राहे मुहब्बत राहे मुहब्बत प्यार दे राह ते प्रेम दे मार्ग ते ओ प्रेम दा मार्ग जिस दे बाबत गुरु नानक साहब ने आख्या सी जो तो प्रेम खेलन का चाओ उस प्रेम दे मार्ग ते चलदे आया सर पा शुदा पा सर शुदा दर राहे मुहब्बत गोएम मैं कहिंदा हां वर लेकिन पार मैनू पुछियो कोई ना कि नंद लाला तू कह रहा है कि अज सिर पैर हो गया तो पैर सिर हो गया है भाव अज गुरु सिख बन गया है तो सिख गुरु हो गया है मैनू ये सवाल ना करो जे भी जे तू ये कह रहा है तो तू सणमुख बैठा है भली प्रकार जानता है चंगी तरह तू पछाणदा है सानू दस सकदा है निशानदेही कर सकदा है कि इन अज सिख किहड़ा है तो इन गुरु कौन है जो तू कह रहा कि सिर पैर हो गया तो पैर सिर हो गया तो जरूर समझ रहे हैं ना कि इन सिर कौन है तो पैर कौन है कहिंदा नहीं मैनू ये ना पुछो जे सर पा शुदा पा सर शुदा दर राहे मुहब्बत गोएम वा लेकिन सर ओ पा रा ना शनासेम शनाखत मैं पछाणदा नहीं हाँ सर ओ पा सर अते पैर इन्हां विच सिर कौन है ते इन्हां विच पैर कौन है अज मैनूं पुछियो ना क्योंकि ये अभेद हो गया सारे अज गुरु सिख हो गया सिख गुरु हो गया किसी प्रकार का अंतर नहीं रहा मैं इस नुक्ते ते तुहाडा ध्यान दिवाउणा चाहुंदा जिन्हां दे बाबत कदी पंजवें पातशाह महाराज ने बारह माह दी इह सुंदर रचना उचारण करदे होए आखिया सी महीना सोहना ही उहनां दा है जीवन सफल ही उन्हों का है प्रीतम चरणी जो लगे तो इतों ख्याल मेरे मन में आया कि प्रीतम चरणी तो असं सारे अपने आप को दावा करते हैं कि असं लगे हुए हैं हूँ लगातार दीवान चलते रहे बीती शाम भी दीवान कल भी परसों भी अखंड पाठ भी चलते रहे सरदार गुरचरण सिंह होर ने बीबी रजिंदर कौर मेरे वीर भाई साहब सरदार दर्शन सिंह जी बीबी परमिंदर कौर परिवार ने अखंड पाठ साहब की सेवा लई चा नाल कीता 48 घंटे लगातार सुचेत हो के हाजरियां तुसीं भरियां सारे ने ये प्रीतम चरणी लगन तो बिना की बात है बिना की बात नहीं है बिना दी बात वाले वो लोग ने जो सड़क पर कितने ही सवेर तो लैके शाम तक हाँ जी थाउजेंड थाउजेंड लोग जड़े ने गुजर रहे हैं किसी ने कोई वास्ता ही नहीं है कुछ ऐसे भी ने जड़े अंदर भी आते ने लेकिन प्रीतम चरणी लगन वाली चेतना ही नहीं है और कुछ ने ऐसे जेडे बड़े चेतन ने बड़े सावधान ने असी सतगुरां दे हाँ सतगुरां दे हुकम दे अनुसार असी चलना है सानू सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने समझाया है जीवन की सफलता जिहड़ी है ये गुरु के हुक्म नूं मन लैण दे विच है तो फिर मेरा सवाल आउंदा है कि जितने ये मिल गए अभेद हो गए जिन्हों वेख के भी कौतक वेख के भी भाई नंद लाल साहब उस वे कहते हैं कि मैं पछाण नहीं सकता साड़ी वो अवस्था आई
मैं सारा इतिहास नहीं दोहरा सकता, सिर्फ ना मैं इशारा ही कर सकता, ध्यान दिवा सकता। अज साढ़े बच्चों सारे पता है कि पंज प्यारे कौन सन, की उन्होंने नाँ सन, तो किन्ने सन, भाई दया सिंह, धर्म सिंह, साहिब सिंह, मोहकम सिंह, हिम्मत सिंह जी, दया सिंह, धर्म सिंह, साहिब सिंह, मोहकम सिंह जी, हिम्मत सिंह जी, भाई साहब ने भाई दया सिंह जड़े कि उस वे दया राम ने सारे तो पहला उठ के आते हैं जो सतगुरां ने आवाज़ दी। हुण आवाज़ की शब्दावली की है, खिमा करना मैं हाथ जोड़ के आखदा, उस वेले दीवान विच मैं भी हाज़र नहीं सां, दीवान विच तुसी भी हाज़र नहीं सो। कोई साढ़े पास सिर्फ सोर्सिज ने, सोमे ने, साढ़े इतिहास के जेड़े साड़िया वालों लिखे हुए ने, कुछ जेड़े साढ़े नहीं भी कहाँदे, पर उन्होंने इन्हों सोमियां नू इन्हों वाकियात नू लिखिया है, सानू ना वो दस देना कि ऐसा होया, या साढ़े बजुर्गों के पासों सानू ये सारा कुछ ना सीना बसीना जिन्हों आख्या जाता है, चलद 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 यह प्राप्त होया। मैं इं भी मैं प्रतीत करता, भावें लिखित मैं कुछ नहीं प्राप्त हुई, पर इन्हां पंज प्यारिया ने जदों सीस भेट करन वाला समा आया है, उस समय या उस सारे ही घटना चक्कर दे विच ये किवें लंघे ने, ये प्रीख्या विचों किवें लंघे ने, इन्हां किसे ने कोई भी किते लफ्ज़ एक भी नहीं लिखिया। और सतगुरु महाराज गुरु कलगीधर साहब सच्चे पातशाह जी जेडे महान लिखारी सन, महान शायर सन, जिन्हां दे लिखिया हुई बहुत सारिया रचनावां जिहड़ियां ने सानू अज भी अवेलेबल ने, किते भी कोई जिक्र नहीं किया। सुभाविक है कि भाई दया सिंह, धर्म सिंह होरां ने, बाकियां ने बैठदिया होया, उठदिया बैठदिया, वैसे सिखां दे नाल सिंघां दे नाल वार्तालाप करदिया होया किते ना किते कोई गल कीती होवे, पर बहुते ने सोर्सिज, वह पुस्तकां, वह ग्रंथ, वह हवाले जिहड़े साडियां ने लिखे या जिहड़े साडियां ने नहीं होरनां ने भी लिखे। पर यह गल सारे कह रहे ने कि जिस वेले सतगुरु महाराज ने आवाज़ दिती है, इस भांत की आवाज़, कारज परयो आन इस कला, पुरवेह सिर दे अबै बिसाला, भाई हुण ना साडे सामने ऐसा कार्ज आन बनिया है जिहड़ा किसे दे सिर देण ते ही टिकिया होया है, सिर दित्या दित्या ही कार्ज सफल हो सकता है। कार्ज परयो आन इस कला, पुरवे पूरा होवेगा, सिर दे अभे विसाला, वह वड्डा कार्ज जिहड़ा है ना वह सिर दित्या ही पूरा होवेगा। जो सैकंड टाइम फिर आखिया पातशाह ने तो फिर इं क्या, कोई है सिख बेटा जो करे शीस भेटा, अनेक शीस चाहिए, जरा जल्द जल्द आइए, अनेक शीस चाहिए, एक दो नहीं वधेरे चाहिए। दया राम जी आए, पहली गल तो यह है साढ़े ध्यान करने वाले जितने भी पोथियां ग्रंथ सानू लिखे मिलते ने जेडे इस घटना का हवाला दे रहे हैं, इस कौतक का हवाला दे रहे हैं, किसी ने भी नहीं लिखिया कि सतगुरां ने यह आखिया दया राम जी उठ के आए, तो दया राम जी ने आ के हाथ जोड़ के ही सही तो सवाल किया, कोई जिक्र नहीं मिलेगा, कोई जिक्र नहीं मिलेगा। कारण की है, सवाल किया ही कोई नहीं है, नहीं तो साडा कोई श्रद्धालु गुरमुख सिख लिख देता, हाँ जी, जिन्होंने पंथ प्रकाश लिखिया है, गुर प्रताप सूर लिखिया है, महिमा प्रकाश लिखिया है, गुर बिलास लिखिया है, भाई नंद लाल जी हो रही ने, भाई साहब गुरदास सिंह ने, यह हमने सुन रहे सन असी, माणयोग जी एक पौड़ी सानू गायन करके श्रवण करवाई, वाह वाह गोबिंद सिंह आपे गुर चेला, ये भाई गुरदास भला नहीं है पंजवें पातशाह जी के वेले, ये भाई गुरदास सिंह ने,
जिन्होंने अज के दिन अमृत पान किया भाई दुरगू के पुत्र सन सियालकोट के रहने वाले और बाद में जाके सियालकोट में रहिंदिया होया इन्होंने लंबी उम्र भोगदिया होया ये सारिया कुछ गल्लां जिहड़ियां ने लिखिया ने जिन्हों 41वीं वार कह के ते भाई वीर सिंह होरां ने भाई गुरदास जी दी 40 वारां दे नाल जोड़ दिता उदों तों लैके जुड़ियां तुरियां आ रही ने। खैर मैं की कह जा रहा सा थोड़ा जिहा ना ध्यान मंगती है एक एकाग्रता मंगती है। किसी ने यह सवाल नहीं किया हाथ जोड़ के पातशाह तुसीं सिर मंगते पे हो सिर असीं भेट करते हैं सिर तुसीं ला लोगे तो बिना सिर तो धड़ कि कम आने वाली गल है किसी कम आ सकता सिर तो असीं भेट करते हैं सिर वढ़ लो ला लो सिर पर बिना सिर तो धड़ कि कम है सानू दसो पातशाह कम कहड़ा है तो तुसीं हुक्म करो असी वो कम करन वास्ते यत्नशील होंदे आ सिर देन लैन वाली गल कहड़ी है कदी सुनिया तुसां ने किते भी नहीं सुनिया होगा। भाई गुरु नानक सिंह जी सुनिया कदी जितने तुसी संगत विच जुड़न वाले प्रेमी हो मेरे वीर ते भैणा सानू कदी भी इहो जिहा सुनन लई नहीं मिलेगा क्योंकि किसी ने लिखिया तक नहीं है भी सवाल किया सिखां ने गुरु साहब ने आख्या सीस भेट करो सिख आए भाई दया राम ते आके अपना आप भेट कर दिता। हुण एक गल मैं अगली होर ध्यान दिवाउणा चाहुंदा सैकंड टाइम फिर सतगुरु महाराज आए सन्मुख और जिस वेले सन्मुख आए ने तो उन्होंने हाथ दे हुण मैनू ध्यान करवाना पवेगा असी आम तौर पर आखते हैं कि सतगुरां दे हाथ से तलवार पकड़ी हुई सी तलवार नहीं सी खंडा पकड़िया होया सी मैं भी पहला तलवार क्या करते सा पिछले ना तकरीबन 5-6 साल पहला आनंदपुर साहब भावें जाइदा सी दर्शन भी करीदे सी लेकिन सुभाविक हुंदा किसी वेले तुसी हुंदे हो किसी वेले ध्यान हुंदा है किसी वेले नहीं भी ध्यान हुंदा ऐसी भी गल हो जाती है। कथा करन तो उपरंत शस्त्रां दे दर्शन अक्सर करवाए जाते हैं सवेरे भी ते शाम नूं भी जिस वेले दर्शन करवाए गए तो सब तो पहला उस खंडे दे दर्शन करवाए जाते हैं जिहड़ा अज दे दिन फस्ट टाइम वरतिया पातशाह ने और उनका वेरवा दिता जाता है कि यो खंडा है जिस खंडे दे नाल पहला सतगुरां ने परख की है और फिर यो खंडा है जिस खंडे दे नाल परख करन तो बाद अमृत का बाटा तैयार किया है खंडे की पौल तैयार की है यो खंडा साध संगत तो तुसी ना इस दे अकॉर्डिंगली हाँ जी गल नूं समझ लैना तो अपना माइंड बना लैना। सतगुरु जी महाराज जिस वेले खंडा लैके सैकंड टाइम आउंदे ने तो उस खंडे दे विचों हुण खून ड्रिप कर रहा सी तो सतगुरु कहिंदे ने भी अनेक सी चाहिए जरा जल्द जल्द आई आयो आओ तुसी उठ के तो उन्हां दे विचों जिहड़ा भारी इकट्ठ सी उस वेले उन्हां दे विचों भी एक उठ के आउंदे ने जिन्हां दा नाम धर्मचंद सी हस्तनापुर दिल्ली के रहने वाले सन। हुण मेरा इमेजिनेशन है शायद तुसी भी इउं गल नूं समझण दे वास्ते इस ढंग दे नाल इमेजिन कर सको ध्यान कर सको तुसी जिस वेले भारी इकट्ठ है तो भारी इकट्ठ दे विचों भाई दया राम जी तो बाद धर्मचंद जी उठ के आ रहे ने तो उस भारी इकट्ठ दे विच कितने सारे सज्जन मित्र उन्होंने स्नेही उन्होंने जानन वाले उन्होंने परिवार वाले हो सकते ने ना तो किसी ने हाथ पकड़ के रोकया नहीं होगा धर्मचंदा जे पहला नहीं पता सी भी भावें सतगुरां ने खंडा बाहर कढ़िया होया दिखाते पे ने हाँ जी तो दया राम चला गया
पहला भावें नहीं पता सी पर हुण तां कोई भुलेखा नहीं ना रहा। जदों खंडे दे विच्चों खून लगा होया ना चोर या ड्रिप कर रहा है ते तैनूं पता है जे तू अगे वधदा है आपां भेट करदा है ते नतीजा की होएगा। ये खंडा तां मौत दा सूचक है, कट देण दा, वंड देण दा सूचक है, अलख मुका देण दा सूचक है। तू की सोच के अगे जा रहा है? बस यही गल है। जदों असी इउं इमेजिन करांगे ना, ध्यान करांगे असी वी साडे विच ते उहनां दे विच की फर्क सी। जिन्हां ने हाथ पकड़िया होवेगा भाई धर्मचंद होरां ने फिर की आख्या होवेगा? हाँ जी, मैं ऐसा प्रतीत करदा, इसनूं इमेजिनेशन ही कहा जाता है, तखयल जिहनूं कहा जाता है, कल्पना कहा जा सकता है, कुछ इहों ही आखिया होवेगा ना। हाँ, तुसीं ठीक आखदे हो, ये तलवार ये खंडा अलख मुका देता है, ये जान लै लैंदा है, ये होंद मिटा देता है, पर जे किसी होर दे हाथ विच होवे तां, जे किसी होर दे हाथ विच होवे तां, पर यह खंडा जे मेरे कलगियां वाले दे हाथ विच है तो मैं पूर्ण विश्वास रखदा ये अलख मकाउण वास्ते नहीं है, ये होंद मिटाउण वास्ते नहीं है, ये धर्मचंद नूं सदा लई अमर कर देण वास्ते है, ये सानूं सदा लई अमर कर देण वास्ते है। रुके नहीं फिर, और उन्हां तों बाद तीजे चौथे पंजवें आए। सतगुरु महाराज ने की कौतुक वरताया, मैं तां इहो हाथ जोड़ के आखांगा मैनूं खिमा कर दी, जिवें मैं पहला आख्या ना मैं किहड़ा कोर्स हाँ उस वेले ते तुसीं किहड़े कोर्स हो। और एक खूबसूरत बात है, बहुत खूबसूरत बात है कि इन्हां पंजां ने किसे ने भी कदी जिक्र तक नहीं किया कि पिछे तंबू विच लिजा के सतगुरां ने की भाणा वरताया साडे नाल, कोई जिक्र नहीं मिलता। 1999 की गल है, जिस वेले मैं विसाखी ते उत्थे गया होया सां तां उन्हां उस समय कीरतपुर साहब तो ना अखीरला खालसा मार्च आनंदपुर साहब जाना सी ते तकरीबन 8 किलोमीटर का सफ़र है। पंज प्यारियां विच मैनूं नाल शामिल किया होया माणयोग सिंह साहब ने, धन्नवाद उन्हां दा। हुण तुर के जाना सी ते कुछ असीं बाहर तुर के निकले ते फिर कहन लगे वी हुण आपां कारां च बैठ चलीए ते अगे जा के ना नेड़े जा के फिर उतर जावांगे। जिस कार विच मैनूं बैठ लई हुकम किया ना, देखो मेरे भाव चंगे भागां नूं उह भाई धर्म सिंह होरां दे परिवार दे जिहड़े जी सन स्पैशल तौर ते आए हुए सन, इह कार किते उहनां दी सी विच बैठे हुए सन। इसका मतलब यह है कि उन्होंने फैमिली हैगी सी ना, भाई दया सिंह होरां दी फैमिली हैगी सी, हिम्मत सिंह होरां दी फैमिली हैगी सी, सारे परिवारां वाले सन, सारे ग्रिश्ती सन। कमाल की बात है, ना उस संगत नाल कोई जिक्र करते पे ने, ना किसी होर दे नाल जिक्र करते पे ने, ना उन्होंने कभी अपने परिवारां विच जिक्र किया वी साडे नाल सतगुरां ने की भाणा वरताया। अंदर असी कई वारी लभण दा यतन करते हैं, हाँ जी, या इउं कह दीए कि वह कनात दे विच ना झातियां पा पा के वेखण दा असी जिक्र करते हैं, उस परदे नूं फोलण दा असी जिक्र करते हैं, यतन करते हैं। सतगुरां ने की कीता महाराज ने, बलिहार ना जाइए इन्हां तों जिन्हां ने पहला कोई सवाल नहीं किया, बाद विच कोई जिक्र नहीं किया, सिर्फ अपना शीश पेट कर दिता। और फिर सतगुरां ने सज सजा के, हाँ जी, जैसे बस्त्र अपने, ऐसा ही साडा इतिहास दसदा, नीले बस्त्र सतगुरां ने आप पहने, नीले बस्त्र इन्हां नूं पहनाए ते पहना के लिया के संगत दे विच उन्हां नूं फिर खंडे की पौड़ छकाई। खंडे की पौड़ छकाउण तो बाद रहत बहत तो चेतन किया, रहत बहत तो चेतन करके ना फिर अपने हाथ वाला जिहड़ा खंडा सी ना, जिस खंडे नाल परख कीती सी ते जिस खंडे दे नाल अमृत छकाया सी, अपनी थां ते खड़ा करके वह खंडा उन्हां दे हत्थां विच दे दित्ता।
और अपनी थां ते खड़ा करके खंडा उन्हां दे हत्थां विच दे के ते उन्हां दी थां ते आप आके खड़ गए ते हाथ जोड़ के कहन लगे खालसा जी हुण तैसे अमृत छकाओ जैसे तुम लीने हो जिवें तुसां ने अमृत लिया है ना उवें सानू भी छकाओ और बिल्कुल उवें छकाया गया। कितने निक्के निक्के भेद ने बड़े महत्वपूर्ण भेद ने इतिहास दीआं बड़ीआं परतां खोलदे तुसी गंभीरता नाल विचार हो जाओ सारे। मैनू रुकना होएगा इत्थे क्योंकि समा जिहड़ा जितना को मैनू हुक्म कीता सी समा हो गया है। इस तों वड्डा होर नेड़े लियाउण दा की कारज हो सकदा है, इस तों वध की कीता जा सकदा सी कि दसां पातशाहियां दा अज भी जदों असी नाम लैंदे हाँ अभिनंदन करदे हाँ तो दसां पातशाहियां दा नाम लैके असी आखदे हाँ बोलो जी वाहेगुरू, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पाठ दीदार दा ध्यान करके बोलो जी वाहेगुरू, ते उस तो बाद अगे चल के किस दा नाम लैंदे हां असीं पंजा प्यारियां दा। बाकियां दा बाद विच जिक्र है, हार के चारे साहबजादियां दीआं शहादतां कमाल ने, कमाल ने, सैकंड टू नन, कोई उदाहरण नहीं होर। लेकिन पहल किनू मिली है? पंजा प्यारियां नूं। तिना की कमाई का ध्यान करके खालसा जी बोलो जी वाहेगुरु। और कमाल की बात यह है अरदास होई वाक होया कड़ा प्रसाद वरताउण लगे तो सब तो पहला गफ्फा किना नहीं कढ़िया गया, इस तो बाद नेड़ता और की होगी। वाहेगुरु, मैं तो यूं ही बेनती करांगा भावें ओही सन, वो उही सन दया सिंह, धर्म सिंह, साहिब सिंह, मोहकम सिंह, हिम्मत सिंह, भाई साहबान, जो वो कर गए ने कर गए ने। प्रीख्या भी सतगुरु सच्चे पातशाह ने एक बार लैनी सी ते लै लई, हुण रोज़ रोज़ प्रीख्या नहीं हुंदी। पर असी जदों उन्हां दा इतिहास याद करते हाँ या सतगुरां दे बचन असी याद करते हाँ तो सानू प्रेरणा मिलती है, सानू भी उवें नहीं चलना चाहिए। जे असी वड्डे होना है, जे असी सतगुरां दे विच अभेद होना है तो सानू भी उवें ही चलना चाहिए है। और सतगुरां दा वचन एक बार फिर याद कर लईए तो समाप्ति करिए। साहिब जी ने आख्या प्रीतम चरणी जो लगे तिनकी निर्मल सोए, तिनकी निर्मल सोए, तिनकी निर्मल प्रीतम चरणी जो लगे, प्रीतम चरणी जो लगे, प्रीतम तिनकी निर्मल सोए, तिनकी निर्मल सोए, तिनकी निर्मल इनी सेवा प्रवान करो जे जिवें मैं पहला आख्या सी ना ओही सन कौतुक वरताउण वाले सतगुरु सच्चे पातशाह गुरु कलगीधर साहब इन सारे भेतां नूं ओही जाणदे सन। पर जो कुछ मेरी सुरती बिरती विच आया गुरु पातशाह जी दी आग्या होई समय अनुसार मैं आप नाल शेयर करन दा यतन कीता है। जितनिया भी भुलां हुई होनगियां हुण ताईं रही होनगियां स्पष्ट करन विच मेरियां होनगियां, भुलां नूं ना चितारियो जे सतगुरां दे वचनां नूं और इस कौतक नूं ध्यान रखियो जे। और जे तिनकी निर्मल सोए प्रीतम चरणी जो लगे तां सानूं भी ध्यान रखना चाहिए है। असीं भी जिहड़े किसी ना किसी तरह थोड़ी थोड़ी कितें विथ ते खड़ोते हुए हाँ साढ़े विच भी वह विथ ना रह जाए, गुरु दीआं खुशियां दे पात्र बणीए। माणयोग डॉक्टर आई जे सिंह बड़े विद्वान सज्जन साढ़े विच शायद हुण भी इत्थे संगत विच बैठे हुण मैनूं दर्शन होए आरंभ दे विच, ऐसे कौतकों के बाबत असीं उन्हां नाल भी कंसिडर कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। करियो जी अगले आने वाले समय के जिवें प्रोग्राम बनणगे
हुक्म होगा माणयोग सिखा जी तरतीब देंगे फिर तुहाड़े दर्शन करन दा यतन करांगा। हुण भुलां दी खिमा बख्शियो जी, आग्या बख्शियो जी, फतेह बुलाइए। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।